ये पता है क्या है? हाँ, सीलिंग फैन। सीलिंग फैन मत बोल, उसे बुरा लगेगा। फैन को थोड़ी ना सुनाई देता है। प्लीज स्विच ऑन द फैन। क्यों? पसीने छूट गए? कोई बात नहीं, स्वेट को भी फील करता है। देख, तेज हो गया ना। और नींद में अगर ठंड लगे तो अपने आप स्लो भी हो जाता है। और ये देख, ही कैन फील योर टच। यार, ये सीलिंग फैन नहीं, फीलिंग फैन है। अरे ये जोर से बोल, इसे अच्छा लगेगा। फील्स वॉइस, फील्स टच, फील्स टेम्परेचर। Havells fan with smart sense technology. Ceiling नहीं, feeling fan.